हेलो गाइस, हम जा रहे हैं पीसी बिल्ड कराने के लिए एसएलसी गेमिंग के पास। तो उनसे बात हो गई है, तो हम जा रहे हैं वहाँ पे पीसी बिल्ड करने के लिए। और मेरा बजट रहेगा 2.5 लाख टू 3 लाख के बीच में। तो देखते हैं। एक्चुअली बहुत ही जाने माने बिल्डर हैं जो कि बेंगलोर में लोकेटेड है। इनका जो ऑफिस है वो एसपी रोड में भी है और साथ ही में बनशंकरी में भी है। तो हम जा रहे हैं बनशंकरी वाला उनका जो स्टूडियो है, पीसी बिल्ड स्टूडियो है, वहाँ पे जा रहे हैं। और मैं पूरी इस रोड की जो भी फुटेज है मैं वो नहीं डालूँगा, क्योंकि मैं थोड़ा देर ही इस वीडियो को रिकॉर्ड करूँगा, क्योंकि हमें बचानी है बैटरी और मेमोरी अपनी इंस्टा 360 में, ताकि हम पूरा पीसी बिल्ड को क्लियरली वहाँ पे जाके विदाउट एनी लैगिंग और विदाउट एनी कट हम उसको रिकॉर्ड कर सके और मैं आपको दिखा पाऊँ एंड में। तो गाइस, अभी थ्रॉटल टेल्स is signing out from this road, and we'll see you after a short while in a PC store called SLC Gaming. Thank you so much. God bless you all. हेलो गाइस, मदरबोर्ड है हमने जो यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट से Z790M, और उस पर हमने अभी रैम फिट किया है जो कि फ्यूरी रेनिगेड 32 और 32 मतलब 64 GB का DDR5 RGB रैम। और हम हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हैं सैमसंग का 990 Pro 2 TB हार्ड डिस्क रखेंगे, क्योंकि हमारे फाइल्स बहुत बड़े रहेंगे। इस पे हमने एक केस लगाएंगे। ये जो केस है इसको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देगी, मतलब थोड़ा ज़्यादा ग्रिप देगी, क्योंकि जो प्रोसेसर है इसका रेक्टेंगल साइज़ में आएगा। जो पहले आता था वो स्क्वायर साइज़ में था, ये थोड़ा रेक्टेंगल साइज़ में है। तो ये केस जो है इसको प्रोटेक्ट करेगी। और इंटेल कोर i9 14900K जो कि लेटेस्ट प्रोसेसर है। ये है उसका केस और ये है प्रोसेसर, ये है इसका बॉक्स। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का ये थर्मल टेक का ये कैबिनेट है। आई एम जस्ट ऑब्सेस्ड विथ वाइट कलर, तो मैंने उनसे कहा था कि मुझे सब वाइट कलर में चाहिए। मैंने तो ये जो मदरबोर्ड ये भी वाइट कलर का ही ढूंढा था, पर उनके पास अवेलेबल नहीं था। दिस इज लुकिंग अमेजिंग। और ये है SMPS, ये 1000 वाट का SMPS है। MSI A1000G SMPS है। तो भैया ने जो यहाँ के ऑनर हैं किशन भैया, इन्होंने मुझे यही रिकमेंड किया कि आप इसको यूज़ करें। मैंने कुछ अलग सेलेक्ट किया था, पर इन्होंने मुझे जो एडवाइस दिया है इसके लिए यही सही रहेगा, तो मैंने उनकी हाथ पे हाथ डाली। और अब इसके केबल्स को सेट करने की बारी है। और अभी हम इस फ्रोजन वारफ्रेम 420 वाइट ARGB का ये कूलिंग सिस्टम है, इसको इंस्टॉल करेंगे। इसके साथ एक छोटा सा डिस्प्ले आता है, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा वो कैसे दिखता है। बहुत ही मज़ेदार दिखता है, बहुत ही बढ़िया लुक देती है।
मज़ा ही आ जाएगा आपको देख के। अगर बैंगलोर में कोई भी मतलब पीसी बिल्ड करना चाहता ना, इनसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। ये किशन भैया हैं जो बहुत ही अच्छा काम करते हैं, प्राइस भी बढ़िया लगा के देंगे। रैम पहले निकाल लिए थे, अब दोबारा डाल रहे हैं भैया। रैम है फ्यूरी रेनिगेड 32 GB का 6000 मेगाहर्ट्ज़ DDR5 RGB रैम है। अब सबसे महंगी चीज़ जो हम डालेंगे ये है ASRock RX 7900 XTX THE White 24 GB ग्राफिक्स। तो मैंने जो ग्राफिक कार्ड मैं मतलब जो मेरी विश थी वो थी 4080 की, पर इन्होंने मुझे ये सजेस्ट किया ये बहुत ही अच्छी है। तो मैंने उनकी हाँ में हाँ डाली, और क्योंकि प्राइस वाइज और 24 का ये भी है, तो सब कुछ इंस्टॉल हो गया भाई। अब हम आपको फाइनल लुक दिखाते हैं।